So here today in this video, we are going to talk about the third application of biotechnology in medicines. Okay, and in that we have molecular diagnostic as number three, the third application. Two we have discussed in yesterday's video, and today we are discussing the third one. So molecular diagnostics means using of molecular biology in order to understand the causative agent of some kind of diseases or some kind of changes that is occurring inside your body due to which you are having some kind of problem. Okay, so what are those changes? What are the abnormalities? Okay, that is molecular diagnostics. So for treatment of a disease, early diagnosis and understanding the pathophysiology is important. Okay, so what is diagnosis and what is pathophysiology? Diagnosis refers to the act of determining the nature, cause of a disease through evaluation of a patient's history, examination, review of laboratory data. When you go to a doctor and you say, I'm having a stomach ache, the doctor will not be able to know the reason behind your stomach ache until or unless he gives you some tests to do, and you go and you do some kind of test, you bring the report, he sees the report, and then he gets to know that what is the problem behind this stomach ache. So that is diagnosis. Pathophysiology, it is the study of changes in normal mechanical, physical, biochemical functions caused by a disease. Suppose you are having a stomach ache. Now, in that stomach ache, when you will have that, there will be some kind of changes occurring in your stomach, which will not be a normal situation or a stabilized situation. Hence, you will suffer some kind of problem. अगर वो stable चीज़ होता तो तुमको तो problem feel ही नहीं होता। लेकिन वो stable condition से थोड़ा सा बिगड़ा होगा, इसलिए तुमको पेट में दर्द हुआ, इसलिए you went to a doctor. So there has to be some kind of abnormality or some kind of little bit changes in your stomach's normal mechanisms. That detection of this kind of changes due to some kind of problem in any organ or organ part is pathophysiology. Okay, so molecular diagnosis, method of diagnosis kya kya hai? Ek hai conventional traditional method and dusra hai modern method. To traditional method ka points dekh lo, follows conventional method, wahi purana niyam. नोन बायोलॉजी और एसोसिएशन ऑफ अ सिंगल एनालिस्ट. ठीक है, तुमको पेट दर्द है तो पेट दर्द जनरली किसके लिए होता है? ज्यादा बाहर का फूड खाने से हेलिकोबैक्टर पाइलोरी बैक्टीरिया स्टोमक में जाता है, उसके वजह से पेट दर्द है, तो उसी के वजह से हुआ होगा. ये है कन्वेंशनल मेथड. ठीक है ना, ज्यादातर लोगों को इस वजह से होता है तो तुमको भी इसी वजह से हुआ होगा. दिस इज कन्वेंशनल मेथड. इस कन्वेंशनल मेथड में तुमको बॉडी का ग्लूकोज कोलेस्टेरॉल ये सब चेक करने देगा. इफ यू आर फीलिंग लिटिल बिट बोले मुझे अच्छा नहीं लग रहा है तबीयत, आई एम फीलिंग लिटिल बिट डिजी, आई एम नॉट गेटिंग द पावर, आई एम फीलिंग लाइट हेडेडनेस, क्यों हो रहा है? शायद प्रेशर हुआ होगा. प्रेशर हुआ है तुम कोलेस्ट्रॉल चेक करा लो, शायद ये हुआ होगा, इसके लिए ये कर. तो ये जो कन्वेंशनल मेथड जो है उसको फॉलो करना, दैट इज ट्रेडिशनल मेथड. अर्ली डिटेक्शन इज नॉट पॉसिबल. ठीक है, ये सब में अर्ली डिटेक्शन स्टेज कौन से स्टेज में हो ये सब पॉसिबल नहीं है. इन्वॉल्व सेरम एंड यूरिन एनालिसिस, ब्लड टेस्ट करने देगा, यूरिन टेस्ट करने देगा इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड कि क्या गड़बड़ है. सो दीज आर वेरी कन्वेंशनल मेथड. एंड इफ यू गो टू द मॉडर्न मेथड, डायग्नोसिस ऑफ प्रॉपर स्टेज एंड अर्ली डायग्नोसिस इज पॉसिबल. एंड व्हाट आर द मेथड्स इन्वॉल्व इन इट? रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी आरडीटी, इलिसा एड्स में जो हम लोग करते हैं, ईएलआईएस है, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे. देन तो क्या क्या टेक्निक है मॉडर्न मेथड्स में वो देखते हैं, एंड दो टेक्निक को थोड़ा सा ब्रॉडली डिस्कस भी करेंगे कि कैसे वो दो टेक्निक मदद करता है या उन दो टेक्निक का कैरेक्टर्स क्या है. ठीक है, यहां तक नोट बना लो. सो यहाँ पे मॉडर्न मेथड्स के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, कन्वेंशनल मेथड एंड इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में ऑलरेडी किया है. सो मॉडर्न मेथड सर्व द पर्पस ऑफ अर्ली डायग्नोसिस, अर्ली डिटेक्शन ऑफ द कॉजेटिव एजेंट ऑफ अ डिजीज सच एज आरडीटी, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी या टेक्निक, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्निक टेक्नोलॉजी, पीसीआर पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे. तो इनमें से हम लोग पीसीआर एंड एलिसा का कुछ कैरेक्टर्स डिस्कस कर रहे हैं. पीसीआर में बोला जा रहा है कैरेक्टर्स. ठीक है, पीसीआर में बोला जा रहा है इट हेल्प्स टू डिटेक्ट वेरी लो कंसंट्रेशन ऑफ बैक्टीरिया और वायरस एट द टाइम व्हेन द सिम्टम्स ऑफ द डिजीज आर नॉट विजिबल बाय एम्प्लीफिकेशन ऑफ देयर न्यूक्लिक एसिड. ठीक है, जैसे कि अभी जैसे कि क्या चल रहा है, आरटीपीसीआर है ना, वो इसका कोविड का, तो उसमें क्या करते हैं वो तुम्हारा नाक से स्वैब डाल के इट टेक्स आउट द म्यूकस फ्रॉम योर नोज एंड थ्रॉट, इज नॉट इट, बिकॉज इन द म्यूकस
in the mucus there will be present that virus. It will be present in the mucus. Okay, so when they take out that swab, after that वो लोग क्या करते हैं, ये जो swab में जो भी organism इस mucus में है, swab का mucus में, चाहे वो bacteria हो virus हो, उनका genetic material को isolate करेंगे, चाहे वो एकदम smallest amount में क्यों ना हो, and फिर उसको PCR में डाल देंगे. PCR में डालने से क्या होगा, छोटा से छोटा genetic substance पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म का वो एम्पलीफाई हो जाएगा, और उस एम्पलीफिकेशन से हम लोग को अगर कहीं पे भी COVID-19 का जेनेटिक सीक्वेंस के साथ कहीं पे भी अगर थोड़ा सा भी मैच होता है, दिस कंफर्म्स दैट दिस पेशेंट इज अ कोविड पॉजिटिव पेशेंट. ठीक है, सो वही इट हेल्प्स टू डिटेक्ट वेरी लो कंसंट्रेशन ऑफ बैक्टीरिया और वायरस एट द टाइम व्हेन द सिम्टम्स ऑफ द डिजीज आर नॉट विजिबल. है ना, बहुत सारा सिम्टमलेस पीपल है जिनको कोविड रहता है बट दे डू नॉट शो इट by amplification of their nucleic acid. समझ में आया होगा ये? Okay. It is now routinely used to detect HIV in suspected AIDS patient. Used to detect mutation in genes in suspected cancer patient. ठीक है, cancer patient का किसी भी कहीं पे भी एक मतलब छोटा सा lump growth हुआ है, तो क्या वो cancer है या ऐसे ही किसी वजह से वो lump growth किया है, तो उस जो lump जहाँ पे growth किया उसका थोड़ा सा tissue ले लेगा, tissue के अंदर देखेगा कहीं oncogene activate तो नहीं हो गया, और वो भी कैसे पता लगाएगा, with the help of PCR. Powerful technique to identify many genetic disorders. एक और point हम लोग COVID-19 भी इसमें लिख सकते हैं, जो भी. Next है ELISA. तो ELISA में क्या बोला जा रहा है, it is based on the principle of antigen antibody interaction. इसका डिटेक्शन टेक्निक अलग है. इसका डिटेक्शन टेक्निक है कि पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म का जेनेटिक मटेरियल को या जहां पे भी डाउट है उस जगह को निकल के जेनेटिक मटेरियल को एम्पलीफाई कर देगा. उस जेनेटिक मटेरियल का एम्पलीफिकेशन में कहीं पे भी अगर वो एम्पलीफाइड जो डीएनए बनेगा उसका कोई भी पोर्शन बोले किसी एक दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म के साथ मैच कर रहा है तो दैट माइक्रो ऑर्गेनिज्म इज प्रेजेंट इनसाइड द बॉडी. तो ऐसे है ये. इसमें बोला जा रहा है ये एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन है. एंटीजन एंटीबॉडी हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ा है. सपोज हमारे बॉडी में कोई वायरस है, कोई बैक्टीरिया है, वो क्या करेगा, हमारे बॉडी में कुछ प्रोटीन्स बना के छोड़ेगा, और वो प्रोटीन्स हमारे बॉडी फ्लूइड्स में, ब्लड में, ये सब में प्रेजेंट रहेगा. है ना, तो देखो बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन इन्फेक्शन बाय पैथोजेन कैन बी डिटेक्टेड बाय द प्रेजेंस ऑफ एंटीजेंस, जैसे कि प्रोटीन्स, ग्लाइकोप्रोटीन जो वो ऑर्गेनिज्म छोड़ेगा, और बाय डिटेक्टिंग एंटीबॉडी सिंथेसाइज अगेंस्ट द पैथोजेन. या फिर ठीक है, हमारे बॉडी में कोई एंटीबॉडी है कि नहीं, और हमको पता है एंटीबॉडी स्पीशीज स्पेसिफिक, तो हमारा ब्लड से ब्लड निकाल लेगा, उस ब्लड से सेरम, सेरम में प्रेजेंट रहेगा एंटीबॉडी, उस एंटीबॉडी का डिजाइन पता लगाएगा, एंड उस एंटीबॉडी का जैसा डिजाइन होगा ठीक है ना, ऑफ द पेराटोप रीजन, वो ठीक है ना, वो पेराटोप रीजन का डिजाइन से समझ लेगा ये बॉडी में किस एंटीजन के प्रति ये बना है. ठीक है, या फिर बॉडी में एंटीजन डाल देगा, एंटीबॉडी डाल देगा बॉडी में, और एंटीबॉडी डाल के अगर देखता है कि वो एंटीबॉडी एंटीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है, तो रिएक्ट कर रहा है माने एंटीबॉडी का नंबर फ्री ब्लड में कम हो रहा है. हमारे ब्लड में बोले 100 एंटीबॉडी डाल दिया, और 3 मिनट बाद चेक किया 100 के जगह बोले 50 है, इसका मतलब 50 एंटीबॉडी जाके कहीं ना कहीं पे तो बाइंड किया होगा, और कहां बाइंड किया होगा, एंटीबॉडी और एंटीजन स्पेसिफिक, तो लॉस ऑफ एंटीबॉडी विल कंफर्म द प्रेजेंस ऑफ पैथोजन. This is how, मतलब एंटीजन एंटीबॉडी के इंटरेक्शन से ही पता लगाता है कि डिजीज क्या है या डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म क्या है. तो अर्ली डिटेक्शन ठीक है, इफिशियंट डिटेक्शन ठीक है, पता लग जाएगा कि कौन सा स्पीशीज ही ये रेस्पॉन्सिबल है ये प्रॉब्लम करने का. सो दीज आर योर टू एप्लीकेशन इन मेडिसिन. यहाँ पे मॉडर्न मेथड्स का डिस्कशन मैं खत्म करता हूँ. नाउ वी विल गो टू ट्रांसजेनिक एनिमल्स. ट्रांसजेनिक प्लांट पता है, वैसे ही ट्रांसजेनिक एनिमल्स क्या है, क्या प्रॉपर्टी है, उसके बारे में पढ़ेंगे, इसका नोट बनाएंगे. सो यहाँ अभी हम लोग ट्रांसजेनिक एनिमल्स के बारे में डिस्कस कर रहे हैं. तो ट्रांसजेनिक एनिमल वही प्लांट के जैसा ही होगा. एनी एनिमल जिसका डीएनए मैनिपुलेशन हुआ है कॉल्ड एज ट्रांसजेनिक एनिमल. सो एनिमल्स दैट हैव देयर डीएनए मैनिपुलेटेड टू पोजेस एंड एक्सप्रेस एन एक्स्ट्रा फॉरेन जीन दैट कैरी जीन्स फ्रॉम अदर स्पीशीज. ठीक है, सपोज हम लोगों को क्या फॉर्म करना है, कैंसर सेल्स को अटैक करने वाला एंटीजन सपोज हम लोग को, एंटीबॉडी सपोज हम लोग को फॉर्म करना है ना. सो कैंसर सेल्स, सपोज किसी को कैंसर हुआ है तो उसका बॉडी कुछ एंटीबॉडी बना रहा है, या फिर हम लोगों ने लेबोरेटरी में उस कैंसर सेल को टारगेट करने वाला कुछ एंटीबॉडी सपोज हम लोगों ने बनाया है. फॉर एग्जाम्पल कैंसर जो सेल है वो तो एक नॉर्मल सेल है, एंड हर
नॉर्मल सेल का एक एपिटोप तो होगा ही, दिस इज सेल स्पेसिफिक, एवरी सेल हैज सम ग्लाइकोप्रोटीन्स प्रेजेंट ऑन देयर सरफेस एंड दिस ग्लाइकोप्रोटीन्स एक्ट एज अ रिसेप्टर और एपिटोप। तो कैंसरस सेल में भी तो एपिटोप होगा, उस एपिटोप का अगर हम लोग सेम पैराटोप, उस एपिटोप में फिट होने वाला सेम पैराटोप एक आईजीजी डिजाइन करे जिसका पैराटोप इसके एपिटोप में फिट होगा, ठीक है। और ये जो आईजीजी है ये बेसिकली एक प्रोटीन है, तो एक ऐसा डीएनए भी डिजाइन करे जो डीएनए क्या कर सकता है, इस तरीके का प्रोटीन्स को फॉर्म कर सकता है। और ये जो डीएनए है, इस डीएनए को हम लोगों ने लैब में बनाया, बना के बोले इस डीएनए को किसी शिप के अंदर डाल दिया। अब वो शिप क्या करेगा, अपने ब्लड में ये क्रोमोसोम हमने शिप के अंदर डाल दिया, तो शिप क्या करेगा, ये एंटीबॉडी प्रोड्यूस करेगा, तो उसके ब्लड में, शिप के ब्लड में ये एंटीबॉडी प्रेजेंट रहेगा। हम लोग को बस शिप से ब्लड निकालना है, निकाल के क्या करना है, सेरम को अलग करना है, उसमें हम लोग को ये एंटीबॉडी मिलेगा जो कैंसर सेल को अटैक करता है। तो ट्रांसजेनिक एनिमल से हम लोग मेडिसिन के लाइन में एप्लीकेशन ला सकते हैं कि नहीं, ऑब्वियसली ला सकते हैं। एग्जाम्पल रेड्स, रेबिट, पीग, शीप, काउ, मंकी, फिश एक्सेट्रा, ठीक है। पहला मंकी जो ट्रांसजेनिक हुआ था उसका नाम है एनडी, ए एन डी आई, एनडी नाम है मंकी का, जो पहला ट्रांसजेनिक मंकी था, और उसके बॉडी में कुछ प्रोटीन, ग्रीन फ्लोरोसेंट प्रोटीन का फॉर्मेशन उसमें किया गया था, ठीक है। अच्छा, रेट्स, ओवर 95% ऑफ ट्रांसजेनिक एनिमल्स आर माइस, क्यों, क्योंकि रेट का जीन मैनिपुलेशन हर चीज में हो जाता है ना। हम लोग को कोई वैक्सीन बनाना है, पहले हम लोग रेट के बॉडी में डाल के देखेंगे, या फिर कोई एक नया एक्सपेरिमेंट करना है वो पहले रेट के बॉडी में टेस्ट करेंगे, तो एनीथिंग, तो रेट सबसे पहले आता है जिसके बॉडी में हम लोग टेस्ट करते हैं, है ना। सो अंडर दैट सर्कमस्टेंसेस जीन मैनिपुलेशन ऑफ रेट सबसे ज्यादा होता है, हेंस इसका परसेंटेज सबसे ज्यादा है। अच्छा, ट्रांसजेनिक एनिमल्स आर प्रोड्यूस्ड बाय डीएनए माइक्रो इंजेक्शन, क्या क्या टेक्निक है जिससे हम लोग एक ट्रांसजेनिक एनिमल बना सकते हैं। डीएनए माइक्रो इंजेक्शन पढ़ा है हम लोगों ने, रेट्रोवायरस मेडिएटेड जीन ट्रांसफर ये भी पड़ा है, रेट्रोवायरस अपना जीन हमारे सेल्स के अंदर डाल देगा, लेकिन वो जीन को हम लोग क्या करेंगे, अच्छा जीन से, गुड जीन से बदल देंगे। एम्ब्रायोनिक स्टेम सेल मेडिएटेड जीन ट्रांसफर, एम्ब्रायोनिक स्टेम सेल का मतलब है, देखो ये समझने के लिए थोड़ा सा वापस ह्यूमन रिप्रोडक्शन में जाना पड़ेगा। ह्यूमन रिप्रोडक्शन में हम लोगों ने जब क्लीवेज डिस्कस किया था, तो वहां पे मैंने डिस्कस किया था कि नहीं, डिटर्मिनेट एंड इनडिटर्मिनेट क्लीवेज। तो हमारा क्या है, इनडिटर्मिनेट, एनी स्टेम सेल कैन प्रोड्यूस एनी सेल्स ऑफ आवर बॉडी। तो उसी तरीके से एक स्टेम सेल हम लोग को लेना पड़ेगा, किसी पकड़ो, हम लोग को शिप बनाना है, तो शिप का एम्ब्रायो से हम लोग एक स्टेम सेल लेंगे, और लेके उस स्टेम सेल को लेबोरेटरी में हम लोग प्रोलिफेरेट करने देंगे। उस स्टेम सेल को अगर मैंने शिप के बॉडी से या शिप के एम्ब्रायो से अगर कुछ स्टेम सेल्स मैंने ले लिया, लेके उसको मैंने लैब में ग्रो किया, तो वो स्टेम सेल्स भी तो इस शिप का जैसा एग्जैक्ट एक शिप बना देगा ना, क्लोनिंग, इसको हम लोग क्या बुलाते हैं, एनिमल क्लोनिंग, ठीक है। तो एम्ब्रायोनिक स्टेम सेल लेंगे, लेके उस स्टेम सेल के अंदर बिफोर इट स्टार्ट्स प्रोलिफरेटिंग, बिफोर इट स्टार्ट्स टेकिंग अ शेप ऑफ एन एम्ब्रायो, हम लोगों ने उस स्टेम सेल का जीन मैनिपुलेशन कर डाला। अब ये स्टेम सेल जब एक ऑर्गेनिज्म में कन्वर्ट होगा, तो समझ में आया ना, जिस एनिमल के एम्ब्रायो से हम लोगों ने ये स्टेम सेल लिया, उस एनिमल का बच्चा जैसा होगा ये स्टेम सेल भी वैसा होगा, लेकिन इस स्टेम सेल का जीन मैनिपुलेशन हम लोगों ने किया है, हेंस ये स्टेम सेल का बच्चा वैसा ही होगा लेकिन विद सम एडेड कैरेक्टर फॉर आवर बेनिफिट, ठीक है। तो यहाँ पे उसी को समझो, देखो डोली द शिप इज द फर्स्ट क्लोन एनिमल, ठीक है। इसमें हम लोगों ने क्या किया, किसी एक शिप का एम्ब्रायो से कुछ स्टेम सेल्स ले लिया, लेके उन स्टेम सेल्स को हम लोगों ने लेबोरेटरी में ग्रो किया, पूरा वॉर्म लाइक कंडीशन लेबोरेटरी में दे दिया, स्टेम सेल प्रोलिफरेट करके लैब में एक शिप बन गया, जो जिससे एम्ब्रायो, जिस एम्ब्रायो से लिया उस मदर का, उस एम्ब्रायो का ये क्लोन है, ठीक है, देखने में सेम है। अच्छा, पोली एंड मोली टू इविस वेयर द फर्स्ट मेमल्स टू हैव बीन क्लोन सक्सेसफुली फ्रॉम एन एडल्ट सोमेटिक सेल एंड टू बी ट्रांसजेनिक एट द सेम टाइम। पहला क्लोन एनिमल ये है, लेकिन क्लोनिंग के साथ, मतलब ये टेक्निक किसके ऊपर अप्लाई हुआ था, ये एम्ब्रायोनिक स्टेम सेल मेडिएटेड जीन, ये टेक्निक किसके ऊपर अप्लाई हुआ था, इन दोनों के ऊपर, ठीक है। लेकिन सिर्फ क्लोन, मतलब सिर्फ एक स्टेम सेल को लेके उस स्टेम सेल को लेबोरेटरी कंडीशन में ग्रो करके एक क्लोन एनिमल बनाना, ये हुआ इसके साथ, डोली के साथ पहले, लेकिन पोली एंड मोली के साथ क्या हुआ, मतलब स्टेम सेल को लिया गया, लेके स्टेम सेल्स में मैनिपुलेशन भी हुआ, और फिर उस स्टेम सेल को लेबोरेटरी कंडीशन में ग्रो करवाया गया, तो वो क्लोन भी बना एज वेल एज उसमें ट्रांसजेनिक प्रॉपर्टीज भी था, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं एप्लीकेशन ऑफ ट्रांसजेनिक एनिमल, है ना, ये ट्रांसजेनिक एनिमल करके, इन एनिमल्स का जीन मैनिपुलेशन करके हम लोग को क्या फायदा होता है वो देखते हैं, इसका नोट बना लो। सो
यहाँ पे देखो टू मोस्ट कॉमन रीजंस फॉर द प्रोडक्शन ऑफ ट्रांसजेनिक एनिमल. पहला है माल कमाना. फास्ट सम ट्रांसजेनिक एनिमल्स, सम ट्रांसजेनिक एटी एनिमल्स माने ट्रांसजेनिक एनिमल हाँ आर प्रोड्यूस फॉर स्पेसिफिक इकोनॉमिक ट्रेड माने फॉर माल कमाई. मेन वही है माल कमाना इज मेन. अच्छा अदर ट्रांसजेनिक एनिमल्स आर प्रोड्यूस एज डिजीज मॉडल्स. जो ये रेड का बात मैंने किया था देखो एनिमल्स जेनेटिकली मैनिपुलेटेड टू एग्जिबिट डिजीज सिम्टम्स. ये कोविड 19 का जो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है या कोई इसे माइस के बॉडी में डाल देगा और देखेगा कि माइस एंटीबॉडी बना पाता है कि नहीं है ना. तो लाइक दैट सो दैट इफेक्टिव ट्रीटमेंट कैन बी स्टार्टेड. तो माइस ने अगर एंटीबॉडी बना लिया उस तरीके का एंटीबॉडी हम लोग लैब में प्रिपेयर कर सकते हैं कि नहीं, पॉसिबिलिटीज बढ़ जाता है. ठीक है तो ये है दो मोस्ट कॉमन रीजन क्यों ट्रांसजेनिक एनिमल्स होता है या एनिमल्स का डीएनए मैनिपुलेशन क्यों होता है. बेनिफिट्स फ्रॉम ट्रांसजेनिक एनिमल यहाँ पे मैंने शॉर्टकट में दिया है लेकिन इस वीडियो के साथ मैं एक फोटो भी तुम लोग को दूंगा जो तुम लोग को पढ़ना है और अगर नोट्स में चाहो तो यू कैन ऐड दैट पर्टिकुलर फोटो. उसमें इन्फॉर्मेशन ज्यादा है. ठीक है तो उसमें इन्फॉर्मेशन ज्यादा है और इंटरेस्टिंग है ये पोर्शन तो पढ़ने में भी आई डोंट थिंक बोरिंग लगेगा. पहला है मेडिसिन. सो काउस दैट प्रोड्यूस ह्यूमन एनरिच मिल्क प्रोटीन. हमने क्या किया काउ का जो क्या बोलते हैं इसको अरे मेमोरी ग्लैंड का जो सेल्स है स्पेशली द सेल्स दोज हु प्रोड्यूस मिल्क और दोज हु सीक्रेट मिल्क है ना. तो वो जो सेल्स है मिल्क प्रोड्यूसिंग सेल्स जैसे कि हमको पता है मेमोरी एल्वियोली भूल गया था मेमोरी एल्वियोली प्रोड्यूसेस मिल्क. तो मेमोरी एल्वियोली के लाइनिंग में जो सेल्स है उन सेल्स में हम लोगों ने डीएनए मैनिपुलेशन कर दिया. क्या किया मिल्क प्रोड्यूसिंग सेल्स के अंदर हम लोगों ने एक ऐसा जीन डाला. ठीक है जो जीन प्रोटीन का अमाउंट को बढ़ा देगा इन द काउज मिल्क एंड ऐसा प्रोटीन बढ़ाएगा जो ह्यूमन के लिए बेनिफिशियल है नॉट फॉर द काफ. समझ में आया ना. नेचुरली जो काउ है मदर काउ वो अपना मिल्क प्रोड्यूस करती है अपने बच्चे के लिए लेकिन हम लोग उस मिल्क को काउ से हम लोग ले लेते हैं लेके हम हमारे कंजम्पशन में भी हम लोग यूज करते हैं. तो साइंटिस्ट ने सोचा ठीक है काउ मिल्क देता है काउ का मिल्क हम लोग ही कंज्यूम करेंगे लेकिन ये मिल्क तो जनरली काफ के लिए था काफ के लिए नेसेसरी प्रोटीन्स है ह्यूमन बेस्ड नेसेसरी प्रोटीन्स तो नहीं है तो क्यों ना हम लोग काउ के मेमोरी ग्लैंड के सेल्स का जीन ऑल्टर कर दें उसमें एक ऐसा जीन डाल दें जो ह्यूमन के लिए बेनिफिशियल प्रोटीन्स बनाएगा है ना. तो ऐसे करके काउ का मिल्क को क्या किया मतलब काउ का मिल्क प्रोड्यूसिंग सेल्स के अंदर जीन डाल दिया जो लैक्टो एल्ब्यूमिन जो प्रोटीन हमारा बॉडी में सबसे ज्यादा एब्जॉर्ब एंड काम करता है उस प्रोटीन को बनाने वाला जीन काउ के मेमोरी ग्लैंड सेल्स में डाल दिया और फिर वो मेमोरी ग्लैंड सेल जब जब मिल्क बनाता है उसमें लैक्टो एल्ब्यूमिन ज्यादा होता है व्हिच इज बेनिफिशियरी मोर फॉर ह्यूमन देन हर ओन काफ. ठीक है तो आई होप यू अंडरस्टूड दिस. इसका विस्तृत रूप में एक एज आई टोल्ड नोट भेजूंगा उस नोट से तुम लोग और उस नोट को थोड़ा पढ़ोगे तो और क्लियर होगा चीजें और एप्लीकेशन समझ में आएगा मेडिसिन के लाइन में. ये बस मैंने एक ही एप्लीकेशन बोला है इस तरीके का और भी कुछ एप्लीकेशन होगा इसमें इतना प्रॉब्लम नहीं है समझने में सिर्फ पढ़ना है खुद ब खुद समझ में आ जाएगा. एग्रीकल्चर में लार्जर शिप दैट ग्रो मोर वूल. हम लोगों ने क्या किया ऐसा शिप बनाना हम लोगों ने शुरू किया. ठीक है ना कि जिस शिप में बॉडी साइज ज्यादा हो जाता है. ठीक है ना कुछ ऐसा जीन्स हम लोगों ने शिप के अंदर डाला जिसके वजह से ये शिप का बॉडी साइज बहुत बड़ा बड़ा ये जो पोली डोली मोली ये सब जो हम लोगों ने बनाया है स्पेशली पोली मोली या डोली जो भी हम लोगों ने बनाया है इनमें हम लोगों ने क्या किया जीन को अल्टर किया. तो जो जीन अल्टरेशन हम लोगों ने किया उसमें हम लोगों ने एक ऐसा जीन डाला जो इसका साइज को बहुत बड़ा बना देगा. जितना बड़ा ये होगा जितना बड़ा इसका बॉडी होगा उतना ज्यादा इसका सर्फेस एरिया होगा उतना ज्यादा ये उल बनाएगा. ठीक है तो देखो फिर से इकोनॉमिक ट्रेड इकोनॉमिक बेनिफिट. इंडस्ट्री ये तो और खतरनाक है. इसमें क्या किया साइंटिस्ट ने स्पाइडर का जो स्पाइडर एक सिल्क बनाता है देखा होगा. ठीक है एक फाइबर बनाता है तो कैसे बनाता है एग्जैक्टली जैसे हम लोगों ने सेरिकल्चर में डिस्कस किया था वैसे ही स्पाइडर का भी एब्डोमिनल रीजन से देर इज अ ग्लैंड विच सीक्रेट सम काइंड ऑफ म्यूकस एंड दैट म्यूकस इन कमिंग कॉन्टेक्ट विद द एयर इट गेट्स हार्डेंड एंड इट बिकम्स अ फाइबर. ओके सिल्क फाइबर फाइबर जैसा वो बन जाता है. ठीक है तो वो जो फाइबर प्रोड्यूसिंग ग्लैंड है स्पाइडर का उस फाइबर प्रोड्यूसिंग ग्लैंड का जीन निकाल लिया एंड गोट का मिल्क प्रोड्यूसिंग ग्लैंड में ये जीन डाल दिया. अब गोट का मिल्क प्रोड्यूसिंग ग्लैंड जब जब मिल्क बनाता है उसके साथ क्या करता है छोटा छोटा थ्रेड भी बनाता है इसका स्पाइडर का और वो छोटा छोटा थ्रेड जो है काऊ का जो मिल्क है उस मिल्क के साथ वो थ्रेड भी आता है. फिर मिल्क से हम लोग क्या करेंगे
फिल्टर करके थ्रेड सब निकाल लेंगे और उन थ्रेड से बनता है मिलिट्री यूनिफॉर्म जो होता है लाइट वेटेड, दैट इज व्हाई दे आर एबल टू कैरी सो मेनी थिंग्स, है ना, यहाँ बॉम्ब, यहाँ बॉम्ब, यहाँ क्या बोलते हैं मैगजीन, यहाँ बुलेट्स, है ना, इस तरीके से जो ये लोग इतना सारा सामान कैरी कर सकते हैं. क्यों? बिकॉज उनका जो सूट है वो लाइट है एंड हाईली स्ट्रेंथ है उसमें, जिसके वजह से वो लोग बहुत सारा चीज कैरी कर सकता है. एंड बिकॉज वो लोग ऑलरेडी बहुत सारा चीज कैरी कर रहा है, हेंस दे डू नॉट वांट कि उनका यूनिफॉर्म भी उल्टा भारी हो, तो ज्यादा वेट हो जाएगा. सो इसलिए मिलिट्री यूनिफॉर्म्स एकदम लाइट क्लोथ से बनता है एंड वो बनता है इस चीज से. तो देखो, गोट्स दैट प्रोड्यूस स्पाइडर सिल्क फॉर मटेरियल्स प्रोडक्शन, मटेरियल प्रोडक्शन मैंने ये सब, वो जो मैं नोट बोल भेजूंगा बोल रहा हूँ उसमें ये सब और मैंने जो मैंने बोला है वो डिटेलिंग में और अच्छे से दिया हुआ है, एक दो एप्लीकेशंस और ज्यादा दिया हुआ है, तो वो भी तुम लोग पढ़ सकते हो. उससे भी क्वेश्चंस आता है नहीं बोलूंगा. आई जस्ट गेव यू द आइडिया ऑफ द एप्लीकेशन एंड रिमेनिंग इन अ ब्रॉडर फॉर्म आई विल गिव यू दैट इन द नोट्स. तो इस चैप्टर का मोटा मोटी वी आर डन विद 80% और 80-85% इज डन. जस्ट अ स्मॉल पोर्शन बायो इथिकल इश्यूज क्या है वो भी मतलब तुम लोग पढ़ने से भी हो जाता है, लेकिन फिर भी आई विल उसका एक वीडियो में बनाऊंगा. तो सिमिलरली आइडिया के अकॉर्डिंगली उसमें बात करेंगे. नोट्स जो है वो मैं तुम लोग को बाद में भेज दूंगा, उसमें सिर्फ कौन सा टर्म का आइडिया क्या है वो एक्सप्लेनेशन आई विल गिव यू. सो आई होप ये समझ में आया है आज का वीडियो. इधर ही आज खत्म करता है. रे बाबा मेरे को बहुत गर्मी लग रहा है. बाय बाय.